बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज हम हैं समbrial इब्राहिम प्लाज़ा के बिल्कुल सामने। तो यहाँ पर जो है ना वो पापड़ी चाट बड़ी मशहूर है। तो आज हम ट्राई करेंगे यहाँ की पापड़ी चाट। तो आइए अब हम ट्राई करते हैं पापड़ी चाट। सो लेट्स सी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? ठीक है। तो क्या क्या आपके पास? पापड़ी चाट बोल रहे ट्राई करते हैं पापड़ी चाट। हम आपको दिखाएँगे कि पापड़ी चाट क्या है। एक मिनट, ये क्या है? ये पापड़ है जो आप डाल रहे हैं? अच्छा, ये क्या जी पापड़? अच्छा ये क्या है? ये कौन सा बोलते हैं? अच्छा, ये जाएगा जी दही। देखिए, ये डाल के दही, इसके साथ ये क्या है? पुदीने वाली चटनी। अच्छा, ये मीट वाली जो चटनी है, जो मीट सॉस है वो है। और ये कौन सा सॉस है? ये कौन सी चटनी? मीठी चटनी। अच्छा, ये मीठी चटनी। मीठी चटनी से क्या मुराद है? कौन सी? इमली वाली? फरमानी वाली। अच्छा, ये फरमानी वाली। और इसके साथ ये ना वो ऑनियन और सैलड, ऑनियन का सैलड बहुत ही ज़बरदस्त। क्या बात। ले जी, आप इसको ट्राई करते हैं। इधर आ, वाह, ये है हमारी पापड़ी वाली चाट। ये देखने में काफ़ी जो है ना वो ज़बरदस्त लग रही है। हाँ, ये हम ट्राई करते हैं कि इसका जायका कैसा है। ओहो, हमारी जो है ना वो पापड़ी चाट बिल्कुल तैयार है। तो आज अब हम ट्राई करेंगे। वाह, इसके साथ जो है ना वो ये भाई ने जो पानी है वो स्पेशल पानी तैयार किया हुआ है इसके साथ। तो जो इस पापड़ी चाट के साथ हम इस्तेमाल करेंगे। आइए देखते हैं। वाह, ये देखिए, ऑनियन, ग्रीन चिली, टमाटो और सॉस। और इसके साथ जो है ना वो ये बलिए भी। वाह, बहुत ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। वही अब टेस्ट करते हैं। वाह, ये काफ़ी क्रंची किस्म का है क्योंकि इसमें पापड़ी डली हुई है। और पापड़ी की वजह से जो है ना वो ये जो चाट है वो काफ़ी क्रंची महसूस हो रही है। इसके साथ जो है वो जो कि मीट से बना हुआ है। बहुत ही फ्लेवरफुल जो है ना, थोड़ी सी खटास है इसमें, मीट का इस्तेमाल ज़्यादा किया गया है। इन शॉर्ट जो है ना वो मैं सजेस्ट करूँगा कि ये जो पापड़ी चाट है इसको ट्राई करना चाहिए। यह आपको सिर्फ समbrial में मिलेगी। तो बहुत ही ज़बरदस्त। जी भाईजान, कैसा जायका है इसका? कितनी अरसे से आप आ रहे हैं इधर? मैंने 5-6 दफ़ा नहीं, कितनी? 6 दफ़ा खाई। अच्छा, 5-6 दफ़ा आपने खाई, यानी इसका मतलब है तकरीबन 1-2 माह से आप आ रहे हैं। तो इसका प्राइस रीज़नेबल है, प्राइस भी अच्छे हैं और जायका भी अच्छा है।